मलिक रेफ्रिजरेशन में आपका स्वागत है। आज हम आपको दिखाते हैं डबल डोर में गैस चार्जिंग। ये इसका कूलिंग कोयल है। ये हटा के हमने देखा था, इसका हीटर चेक करा था चल रहा है क्या। इसका फ़ैन है, फ़ैन चल रहा है, फ़ैन चेक करा, फ़ैन भी घूम रहा है। फिर हमने इसमें गैस चार्ज की थी अभी, तो अभी इसका बैक प्रेशर देखते हैं। R600 में हम बैक प्रेशर 0 से 1 रखते हैं। ये देखो 1 प्रेशर आ रहा है। इसके एम्पियर है 1.1।